अच्छा जी बादशाह जी हाँ जो और क्या अच्छा किया लेकिन वो सीधा नहीं था अभी बिल्कुल आप यार हो गए कितना कोई तकरीबन इसके बराबर ये थोड़ा सा मैदान है नहीं मत को ऐसा छोड़ ना तो नहीं मेरा अभी ना मैंने चाहिए तुम्हें अभी जैसे चल ठीक है जी मैं इंशाल्लाह के पास से हम हदीद किधर रखा है हदीद किधर है वो मैंने आपको दिया इधर उसको पकड़ो इसको पकड़ो करेगा करेगा خلاص बंद कर देते بس هي لا بعيد هنا كذا هنا هذا كذا خلاص خلاص مو كذا समझ यही भी होगा हाँ जी घुसी लगी नहीं है बता
مية ودري القناة ठीक है تضرب فيه هو نقدر لازم تدف جوا لا बार-बार से नहीं شوف هنا كيف جاي ये एक सुराख कवर करना चाहिए इधर वो एक पेज मेरे पास ज़्यादा है हाँ चार सराख दो सराख होने चाहिए लेकिन वो ना हाँ। पेज इतने हैं तो एक ज़्यादा है मेरे पास पेज ज़्यादा हाँ हमारे पास बहुत सारे डिब्बे में जितना ज़रूरत है तो फिर लगा देते ज़रूरत टायर हाँ टायर की बात कर रहे हैं अच्छा रबड़ भी चाहिए बस की चल तो ये मुझे बुरा है ये मेरे पास क्या करें कहाँ वैसे देखो बस हम क्या बोलेंगे इस बार दे देंगे आप आपने पेज में डाला इस वीडियो में आप पूरा आ गए हो लेकिन इसका कटिंग انت قاعد تشد كده خليه هنا لا خليه يجي كويس راح تيجي مرة خليه يجي جوا مرة ये लोग हम सीधे खुद को छुपा के और बाहर इस तरह नहीं घूमते घर के अंदर भी नहीं घूमते اه شوف ما في مشكلة علشان مويه برا अच्छा अरे क्यों होट पड़ गई यार वसलीन भी लगाता हूँ फिर भी ऐसा हाल है هذا مو تبقى شيء بعد الشيء بعد هذا خلاص تريد كيف خلنا देखो तो बिल्कुल तैयार है एक लेकिन इसका ये लाया कि नहीं लाया लेकर आए तो इसी का लगाएंगे इसका लगाएंगे और क्या أنا كويس باترس أنا مية مية ها شيلوا كله
نقطة معينة بعدين. नहीं ये घर के अंदर बिल्कुल जो है ना वो एक दफ़ा मैं एक जगह पे गया, ये टी शर्ट में जिस तरह आपने नहीं पहना, इससे भी बुरी हालात में पहनते हैं ये। सो फाइनली वर्ष हमारा कंप्लीट हो गया, हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।